आप सुन रहे हैं डीजे दीपक एंड सोनू। नाम बताऊंगा तो बुखार चढ़ जाएगा बरहुरदार। बजरंग दल, पटना सिटी, महेशपुर, बजरंग दल। ये कान खोल कर सुन ले कि दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे, चीर देंगे, चीर देंगे, चीर देंगे, बजरंग दल। तो सुन ले, सुन ले, सुन ले, सुन ले, सुन ले। डीजे दीपक एंड सोनू। चेहरे का खोल बदल देंगे, इतिहास की क्या हस्ती है, पूरा भूगोल बदल देंगे। धारा हर मोड़ बदल कर लाहौर से गुजरेगी गंगा, इस्लामाबाद की छाती पर लहराएगा भारत का झंडा। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद। दीपक आज आपको मेरी आवाज के साथ आवाज बुलानी पड़ेगी। आज आपको कहना पड़ेगा कश्मीर तो होगा, लेकिन आपको आवाज बुलंद करके बोलना होगा कश्मीर तो होगा लेकिन। तो दीपक बजाओ, नहीं तो जरूर तेरी कान के नीचे। बजरंग दल, बजरंग दल, बजरंग दल, बजरंग दल। दीपक हम डरते नहीं अणुबम्बों से, विस्फोटक जलपोतों से, सियार भेड़िए से डर सकती सिंगों की औलाद नहीं, सिंगों की औलाद नहीं, सिंगों की औलाद नहीं, सिंगों की औलाद नहीं। दीपक हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद। डीजे दीपक एंड सोनू। महेशपुर, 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 महेशपुर।